अटक में मानसून की बारिशों के बाद दरिया सिंध की सतह बुलंद होने लगी है। दरिया सिंध का पानी करीबी आबादियों में पहुंच गया। छछ के मुख्तलिफ इलाकों में दरिया सिंध की सतह बुलंद है। इलाका छछ भर में आबादियों को अलर्ट जारी कर दिया गया है। यहाँ पर आपको बता रहे हैं, अटक में मानसून की बारिशों के बाद दरिया सिंध में पानी की सतह बुलंद होने लगी है। दरिया सिंध का पानी करीबी आबादियों तक पहुँच गया है। छछ के मुख्तलिफ इलाकों में दरिया सिंध में पानी की सतह बुलंद हो रही है। इलाके में आबादियों को अलर्ट जारी कर दिया गया है।